भैया ये है छोटा ट्रिमर मशीन। इससे आप अपने दरवाजे के कब्जे में खांचे गलाओ या किसी तरह का अपना एज बेंडिंग जो लगाते हैं उसकी फिनिशिंग करो। एज बेंडिंग की फिनिशिंग भी प्रॉपर करके देगा और इससे बहुत सारे काम आप बड़ी आसानी से कर सकते हो। एक छोटी मशीन और काम बड़ा, छोटा कमाल धमाका बड़ा। तो भैया इस तरह से आप अपने दरवाजों की फिनिशिंग करो, किसी भी तरह के काम इससे कर सकते हो। और इसको वीडियो को लाइक जरूर कर देना और शेयर भी कर देना।